सर्दियों में खांसी जुकाम से राहत पाने का एक सरल घरेलू नुस्खा है शहद, तुलसी और अदरक का रस। जब मौसम ठंडा होता है तो ये समस्याएं आम हो जाती हैं, लेकिन इस उपाय से कुछ ही मिनटों में आराम पाया जा सकता है। बस कुछ तुलसी के पत्तों को पीस लें और अदरक का रस निकालें, फिर इसमें शहद मिलाएं। तुलसी और अदरक में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो गले की सूजन और दर्द को कम करते हैं। शहद गले को चिकना करता है और खांसी को कम करता है। यह आसान नुस्खा सर्दियों में राहत पाने का कारगर तरीका है। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।